सर्दियां आते ही भेड़ बकरियों के अंदर नजला, जुकाम, खांसी, निमोनिया का इशू बहुत ज्यादा हो जाता है। तो इसका इलाज देसी तरीके से किस तरह करना है, कौन से कहवे हैं जिनका इस्तेमाल करके हम इस बीमारी का इलाज कर सकते हैं, आज की वीडियो के अंदर बताऊंगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर नुमान अली और आपकी खिदमत में एक नए सेशन के साथ हाजिर हूं। भेड़ बकरियों के अंदर इस वक्त खांसी, नजला, जुकाम, निमोनिया का बहुत ज्यादा इशू चल रहा है। पहले नंबर पे ये एक चटनी है सेलाइन एलर्जी के नाम से, इंतहाई सस्ती सी चटनी है, ठीक है। 320 रुपए रिटेल, 310 रुपए रिटेल के साथ मौजूद है। और खुश खांसी हो, बलगम वाली खांसी हो, सब के अंदर मुफीद है। भेड़ बकरियों को आप 25 ग्राम रोजाना की बुनियाद पे आपने देनी है। और जो बड़े जानवर है, गाय, भैंस, खच्चर, घोड़ा, गधा, इनको आपने 50 ग्राम रोजाना की बुनियाद पे देनी है। इंतहाई मुफीद है। खुश खांसी हो, बलगम वाली खांसी हो, दोनों के अंदर इसके अच्छे रिजल्ट हैं। दूसरे नंबर पे एक सादा सा 6 जिसमें इंग्रेडिएंट्स हैं, 6 जूस हैं, वो आपने कहवा बनाना है। इंतहाई सस्ता और मार्केट में हर जगह ये चीजें आपको पंसार स्टोर से मिल जाएंगी। पहली चीज है मलट्ठी, ये आपने लेनी है 30 ग्राम। दूसरी चीज है दारचीनी, 5 से 6 आपने इसके वो जो शाखें हैं वो आपने ले लेनी है। पुदीना आपने 10 से 15 पत्ते ले लेने हैं। चौथे नंबर पे लौंग है, 10 ग्राम आपने ले लेने हैं। सौंफ 20 ग्राम लेने हैं। बड़ी इलायची के 5 से 6 दाने आपने लेके 1 किलो पानी आपने रखना है चूल्हे पे। उसके अंदर मलट्ठी को आपने अच्छी तरह पीस लेना है और बाकी सारी चीजें आपने डाल देनी है पानी के अंदर। इलायची भी बेहतर है कि इलायची और सौंफ को भी थोड़ा सा आप पहले पीस लें। ये चीजें आपने डाल के अच्छी तरह बॉईल कर लेना है। उसके बाद उसके बाद उतार के रख लेना है। जब पीने के काबिल हो जाए, थोड़ा ठंडा नॉर्मल हो जाए, तब आपने 25 से 30 ml भेड़ बकरी को सुबह के वक्त और 25 से 30 ml शाम के वक्त, यही जो मवाद आपने बनाया है, बड़े जानवरों को आपने 100 ml आपने पिला देना है सुबह के वक्त, 100 ml आपने पिला देना है शाम के वक्त। इंशाल्लाह आपके जानवरों को खांसी, नजला, जुकाम, चाहे खुश्क हो चाहे बलगम वाला हो, दोनों ठीक हो जाएंगे। बहुत शुक्रिया।